है, बरोबर दिल का आकार का बना पंचर इसमें का, क्योंकि ये ट्यूब को चूहे ने काटा था इस नाम से। तो गाइस आज मैं ट्यूब बनाने जा रहा हूँ, जो मेरा चूहे ने पूरा इतना बड़ा होल किया है, उसको आज अंदर से रिपेयर करके आपको दिखाते हैं कि कैसा बनता है पंचर। जो अपने हाथ से मैंने गरम पंचर का मशीन बनाया, उसके ऊपर रख के आपको बना के दिखाते हैं इसको। तो वीडियो देखिए आगे। तो गाइस अंदर तो पहले से भी मैंने पहले घिस चुका था, उसके बाद अभी फिर से थोड़ा बहुत रफ किया हूँ। पहले घिस के रखा था मैंने इसको। अब इसको अंदर से सिलोशन लगाते हैं पहले इसमें। तो ब्रश की मदद से अच्छी तरीके से अंदर की तरफ सिलोशन लगा लेते हैं, जो ओरिजिनल सिलोशन है अपना। तो गाइस अंदर की तरफ सिलोशन लग चुका है, थोड़ा सूखने देते हैं इसको, जब तक अपना ये काट लेते हैं। कैंची से मदद से नाप लेते हैं। तो 2 पार्ट करेंगे, उतने में गाइस से आ जाएगा ये 2 पार्ट में। ये 2 पार्ट में आ जाएगा। तो धीरे धीरे एक ही बार में इसको ना दबाएं, धीरे धीरे ऐसा दबाते जाइए, एयर निकल जाएगा उधर की तरफ। नहीं तो साइड साइड दबा दोगे तो बीच में एयर बन जाएगा इसका। अब इसका जो पन्नी है इसको पूरा नहीं निकालना है, इस साइड को छोड़ देना है।
देख सकते हो गाइस, इधर का पन्नी पूरा लगा हुआ है। तो बंदा डालते हैं इसको। तो गाइस इसको अंदर की तरफ अच्छी तरीके से सेट कर दें, इससे क्या होगा, टूटे ना जगह होकर। एक ही बार में पूरा ना चिपका, पहले सेट कर लीजिए, हल्का थोड़ा थोड़ा खिसका के देख लीजिए, क्योंकि एक बार में सेट नहीं होता कभी कभी। तो अपना ये सेट हो चुका है, इसको थोड़ा सा दबाते हैं यहाँ से किनारे को। तो अच्छी तरीके से इसको दबा लेते हैं पहले। अब इसके बाद थोड़ा सा ऊपर में और सिलोसन लगाएंगे, क्योंकि ऊपर की ओर हल्का सा, और इसमें कच्चा रबड़ डालेंगे। तो गाइस देख सकते हो कितनी अच्छे तरीके से इसको मैंने सेट कर दिया है, बरोबर दिल का आकार का बना है पंचर इसमें का, क्योंकि ये ट्यूब को चूहे ने काटा था इस नाम से। अब इसको हीटर पे रखते हैं इसको। ये हाथ का बनाया वाला मेरा हीटर है, ये प्लेट बस खरीद के लाया था, नीचे का कॉइल खरीद के लाया था, फ्रेम मैंने हाथ से बनाया, क्योंकि इसको ताकत से दबाना पड़ता है ना, कमजोर प्रेस करोगे तो पक्का सही नहीं। तो प्लेट को ऊपर से अच्छी तरीके से साफ कर ले कि धूल ना रहे।
बढ़िया सा बीच में सेंटर में आए। अब अच्छी तरीके से इसको टाइट करते हैं। जितना बढ़िया टाइट करोगे उतना बढ़िया पंचर बनेगा। अब इसको लाइट में बिजली में लगाते हैं। ये हो गया चालू। तो गाइस इसको 20 से 25 मिनट अपना इसमें हीटर में छोड़ेंगे। 20 से 25 मिनट के बाद उसके लिए फिर 5 मिनट ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे। मिनिमम आधे घंटे के लगभग उसको छोड़ेंगे। आधे घंटे बाद उसको निकालेंगे। तो गाइस आधा घंटा हो चुका है। ट्यूब को गर्म में चढ़ाए हुए आप देख सकते हो। अब उसको निकाल के आपको दिखाते कि कैसा बना है। अभी तक तो मैं भी ध्यान नहीं दिया हूँ। अब डायरेक्ट आपके सामने भी खोलूँगा, उसको निकालूँगा गर्म वर्जन कैसा बना है। तो वीडियो पसंद आए लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर देना। तो गाइस ये गरम बन चुका है। आपको सामने से दिखाते हैं, तो साफ करके दिखाते हैं आपको। ये थोड़ा मशीन को थोड़ा ज़्यादा ही रफ कर दिया था, इस नाम से थोड़ा फिनिशिंग नहीं आ पाया ये। तो देख सकते हो गाइस ये दिल आकार का मैंने बनाया था। ये पंचर बन चुका है बढ़िया तरीके से। और वो फिनिशिंग इस नाम से नहीं आ पाया क्योंकि प्लेट को मैंने अच्छी तरीके से घिसा नहीं था, इस नाम से फिनिशिंग नहीं आ पाया वो। तो उसको फिनिशिंग का ज़रूरत भी नहीं है। वैसे इसको ट्रक वगैरह नहीं डालेंगे, इसको ट्रैक्टर वगैरह ट्राली वगैरह में डाल के चलाएँगे। ट्रक में डालने के लिए ट्यूब भी नहीं, पंचर पर 7-8 पंचर बना हुआ है इसमें। इसको ट्राली वाले लोग आते हैं तो सस्ते में अपने दे के अपना काम चल जाता है। तो वीडियो पसंद आए लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर देना इसी वीडियो के नाम से, क्योंकि बहुत मेहनत लगता है वीडियो बनाने में, आपको पता ही आपको। अब इसको हवा डाल के आपको दिखाते हैं कि वहाँ कंडीशन कैसा है। देख सकते हो गाइस पंचर हो गया अपना कंप्लीट। इस बात का है कि थोड़ा फिनिशिंग नहीं आ पाया। फिनिशिंग आ रहा था जब तक मैं मशीन सफाई करता तो फिनिशिंग आया रहता।
फिनिशिंग नहीं आ पाया इसमें मशीन का, क्योंकि घिसने वाला पेपर वो हो गया खराब, तो बिना घिसे बना दिया तो इसमें फिनिशिंग नहीं आ पाया। देख सकते हैं कितना मजबूती से बना ही। तो गाइस इसी बात में चैनल में लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर देना। ये पंचर हो गया बन के कंप्लीट। इसको ट्रॉली में डाल देंगे, कोई भी ट्रॉली वाला आएगा, ट्रैक्टर वाला आएगा, 1020 का टायर लगा रहता है, उसमें डालेंगे तो कुछ नहीं होगा। ये इसको ट्रक में भी डालेंगे तो कुछ नहीं होगा, लेकिन इसमें हवा ज़्यादा लग जाएगा। और ट्रॉली में क्या 80 से 100% हवा देते हैं।